Hello friends, today my topic for discussion is about इंजन कूलिंग। इंजन कूलिंग सिस्टम में क्यों की जाती है, इंजन्स में इंजन कूलिंग क्यों की जाती है। इंजन्स में कूलिंग का सबसे बड़ा मेन कारण है कि आपने देखा होगा जितनी भी हमारी गाड़ियाँ चलती हैं सबकी ब्रेक हॉर्स पावर सबसे ज़्यादा है। जैसे कि हमारी 3500 सीसी, 250 सीसी, क्योंकि सीसी हमारा क्यूबिक सेंटीमीटर होता है। जितनी भी बड़ी गाड़ियाँ होती हैं इनको कूलिंग इसलिए की जाती है कि इसमें हीट जनरेट हो जाती है। ठीक है, जैसे कि जितनी भी गाड़ियाँ होंगी उनमें हीट जनरेट होगी और मैक्सिमम टेम्परेचर जो हमारा एक नॉर्मल टेम्परेचर देखा गया है मीडियम गाड़ियों में, वो हमारा नॉर्मल गाड़ियों में सिलेंडर हेड का टेम्परेचर होता है 525 डिग्री सेल्सियस और एजिस में जो टेम्परेचर होता है वो हमारा होता है 750 डिग्री सेल्सियस। और जितनी बड़ी गाड़ी होगी उसका उतना ही टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा। क्यों? क्योंकि कारण ये होता है जितना क्यूबिक सेंटीमीटर बढ़ेगा उतना हमारा इंजन की इंक्रीज होगा, उतनी हमारी उसमें कूलिंग की रिक्वायरमेंट बढ़ेगी, उतनी उसमें हीट भी ज़्यादा जनरेट होगी। तो उस हीट को रिमूव करना बहुत नेसेसरी है। अगर हीट रिमूव नहीं होती है तो जितने भी वियर हैं और जितने पार्ट्स हमारे वो वियर होना स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे कि आप लोग सबको मालूम है कि आपने देखा भी होगा बहुत सी गाड़ियों में रेडिएटर लगे होते हैं, किसी में फिन्स लगी होती हैं। फिन्स भी अलग अलग टाइप की होती है, रेक्टेंगुलर होती है, ट्रायंगुलर होती है, ट्रेपेजॉइडल होती है। ये हीट एंड मास ट्रांसफर का टॉपिक है, ये आप लोगों ने सभी ने पढ़ा होगा। ठीक है, तो ये अलग अलग हमारे अलग अलग पार्ट्स होते हैं जहाँ पे हम कूलिंग हमारी नेसेसरी होती है। ऐसा नहीं है कि इंजन में एक ही पार्ट में कूलिंग होती है, इंजन के हर एक पार्ट में कूलिंग की जाती है। इंजन के हर एक पार्ट में कूलिंग की जाती है। जैसे कि हमारा सिलेंडर लाइनर है, पिस्टन रिंग्स है, पिस्टन है। ठीक है, इन सबको लिब्रिकेशन प्रोवाइड करा रहा है। इसका मतलब क्या, लिब्रिकेशन प्रोवाइड क्यों हो रहा है, वो भी हमारा हीट को रिमूव कर रहा है। ओके, नाउ नेक्स्ट कमिंग टू द टॉपिक नेसेसिटी ऑफ इंजन कूलिंग। इंजन कूलिंग की नेसेसिटी क्यों है, क्यों रिक्वायरमेंट होती है इंजन कूलिंग की। जैसे कि आप सभी को मैंने अभी डिस्कशन किया कि इंजन कूलिंग की रिक्वायरमेंट इसलिए होती है हमें क्योंकि हमें उसकी हीट को रिमूव करना है, उसकी हीट को हमें रिमूव करना है, इसलिए हमें उसकी रिक्वायरमेंट है। अब बात आती है कि जब इंजन को कूल कर रहे हैं। ओके, इंजन को जब हम कूल कर रहे हैं तो उसमें क्या इफेक्ट पड़ेगा। ठीक है, क्यों हम उसको इंजन को कूल कर रहे हैं। तो अगर मैं टेक्निकल भाषा में बात करूं, अगर लुब्रिकेशन एक टाइम के बाद लुब्रिकेशन ऑयल उसमें जब उसकी विस्कोसिटी बहुत कम हो जाती है तो इंजन क्या होता है, सीजर की तरफ सीज हो जाता है। सीज का मतलब क्या है कि जितने भी पिस्टन या सिलेंडर की जो वॉल्व होंगी वो ब्लॉक हो जाएंगी। ब्लॉक का मतलब क्या है कि वो वियर आ जाएगा, क्रैक आ जाएगा। ओके, जो पिस्टन है वो एक्सपैंड होना शुरू हो जाएगी क्योंकि पिस्टन कांस्टेंट की बनी होती है। जैसे टेम्परेचर बढ़ते जाएगा, मैक्सिमम टेम्परेचर आने के बाद जब मटेरियल अपनी प्रॉपर्टी छोड़ देता है उसके बाद उसमें एक्सपेंशन होना स्टार्ट हो जाता है। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है इवन एक्सपेंशन ऑफ पिस्टन इन द सिलेंडर बाय रिजल्टिंग सीजर ऑफ पिस्टन, यानी कि इवन एक्सपेंशन हो जाएगा पिस्टन का, जो कि हमारा रिजल्ट करेगा पिस्टन को सीज करने के लिए। सेकंड पॉइंट है हाई टेम्परेचर रिड्यूसेस द स्ट्रेंथ ऑफ द पिस्टन। ऐसे ही हमारा जो टेम्परेचर होता है, जितना ज्यादा टेम्परेचर होगा उसका उतनी ज्यादा पिस्टन की हमारी स्ट्रेंथ जो है रिड्यूस होती चली जाएगी। ठीक है, अब स्ट्रेंथ की बात करें तो जितनी मजबूती है, जैसे टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा तो पिस्टन की जो मजबूती है वो भी डाउन होती चली जाएगी। ओके, नाउ नेक्स्ट इज ओवरहीटेड सिलेंडर में लीड टू प्री इग्निशन ऑफ दी चार्जेस। ऑब्वियसली बात है, अगर सिलेंडर के अंदर टेम्परेचर ज्यादा होगा तो इसका इफेक्ट क्या पड़ेगा, इसका इफेक्ट ये पड़ेगा कि उसमें प्री इग्निशन की कंडीशन आ जाएगी। ओके, चाहे वो ऐसा इंजन हो या वो सीआई इंजन हो। अगर ऐसा इंजन के केस में होता है तो हमने प्री इग्निशन पढ़ा था कि अगर इंजन का सिलेंडर जो कंबशन चैम्बर है सिलेंडर उसका टेम्परेचर अगर ज्यादा पहुंच जाता है तो एक पर्टिकुलर टाइम ऐसा आएगा कि आप उसमें स्पार्क दोगे, स्पार्क देने से पहले ही उसमें प्री इग्निशन हो जाएगा। तो इसलिए कहा गया कि प्री इग्निशन। वैसे प्री इग्निशन सीआई के केस में नहीं होता, ये सिर्फ एसआई के केस में ही होता है, बट इसमें डेटोनेशन की कंडीशन बढ़ जाती है। तो इसलिए भी हमें इंजन को कूल करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंजन जब बहुत टाइम तक रन करता है तो उसकी कूलिंग की
इंजन जब बहुत टाइम तक रन करता है तो उसको कूल करना बहुत नेसेसरी हमारे लिए हो जाता है। ओके, नाउ नेक्स्ट इज ड्यू टू हाई हेड टेम्परेचर वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी एंड पावर रिड्यूसेस। अब बात आती है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी वर्ड है क्या। वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी की बात करूं तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी हमारा होता है कितना वॉल्यूम। अब वॉल्यूम की बात करेंगे अगर तो वॉल्यूम आपने देखा होगा, जैसे हमने क्यूबिक सेंटीमीटर पढ़ा, तो क्यूबिक सेंटीमीटर भी क्या है, एक हमारा वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी की तरह ही काम कर रहा है ये। ठीक है, ये भी हमारा एक वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी की तरह काम कर रहा है। तो इसका मतलब ये है कि रेशियो ऑफ द वॉल्यूम ऑफ फ्लूइड एक्चुअली डिस्प्लेस्ड बाय अ पिस्टन टू इट्स स्वेप्ट वॉल्यूम, रेशियो ऑफ द वॉल्यूम ऑफ फ्लूइड एक्चुअली डिस्प्लेस्ड बाय अ पिस्टन टू इट्स स्वेप्ट वॉल्यूम, यानी कितना पिस्टन ने डिस्प्लेस किया फ्लूइड और कितना उसका स्वेप्ट वॉल्यूम था। जो स्वेप्ट वॉल्यूम होता है पूरा सीसी होता है, एल बाई डी जिसको बोलते हैं हम। ठीक है, तो आपको ऑब्वियसली बात मालूम है, जैसे टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा उसकी वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी भी डिक्रीज हो जाएगी। जब वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी डिक्रीज होगी तो इसका मतलब क्या है कि जो सॉफ्ट वॉल्यूम है कम हो जाएगा, जो डिस्प्लेसमेंट है फ्लूइड का वो भी कम हो जाएगा, तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी, पावर रिड्यूस हो जाएगी। तो इसलिए भी हमें इंजन कूलिंग की आवश्यकता सबसे ज्यादा पड़ती है। ओके, नाउ नेक्स्ट इज, अगर अब सिलेंडर की इंजन की बात करें तो इंजन में बहुत सारे अलग अलग पार्ट्स होते हैं। वैसे तो इंजन कूलिंग के लिए हर पार्ट की रिक्वायरमेंट अलग अलग है, बट हमने कुछ मेन टॉपिक लिए हैं इसमें जो मैं कवर कर रहा हूँ। तो सबसे इसमें हमारा जो लास्ट पॉइंट है वो है पिस्टन रिंग्स में स्टिक एंड कॉजेज एक्सेसिव वियर ऑफ सिलेंडर। आपको मालूम है कि पिस्टन में 3 टाइप की रिंग्स होती हैं। ठीक है, एक कंप्रेशन रिंग होती है, एक हमारी ऑयल रिंग्स होती है। अगर उनका टेम्परेचर बढ़ गया तो ऑयल अपनी विस्कोसिटी छोड़ जाएगा, और ऑयल ने अपनी विस्कोसिटी अगर छोड़ दी तो पिस्टन रिंग्स क्या होंगी, वो आपस में चिपक जाएंगी, और जब वो चिपक जाएंगी तो ऑटोमेटिकली फ्रिक्शन, जो हमारा लुब्रिकेशन है वो प्रोवाइड नहीं होगा पिस्टन को, और फ्रिक्शन नहीं है और लुब्रिकेशन को प्रोवाइड होगा तो वो सिलेंडर, क्योंकि सिलेंडर के अंदर होती है पिस्टन। ठीक है, जब वो रेसिप्रोकेट करती है अपने मोशन से, अगर वो रेसिप्रोकेट नहीं कर पाई तो वहां पे वो चिपक जाएगी, और चिपकने का कारण क्या होगा कि वो उससे भिड़ जाएगी। जब भिड़ जाएगी उन दोनों के बीच में भी हमारा लिक्विड होता है, तभी मूव करती है। ऑयल ड्रिंक जो होती है वो लिक्विड ही प्रोवाइड कराती है। अगर लिक्विड प्रोवाइड नहीं होगा तो उसमें ये जब विस्कोसिटी उसकी कम हो जाएगी ऑयल की, हमारी लुब्रिकेशन ऑयल की, तो ऑटोमेटिकली उसको स्टिक कर देगा। गॉट, नाउ नेक्स्ट इज, अब बात आती है कि इंजन कूलिंग कर रहे हैं तो क्या चीज अवॉइड हो रही है उससे। सबसे पहला तो वही पॉइंट दोबारा हम रिपीट कर रहे हैं कि वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी का जो लॉस है वो नहीं होगा, पावर भी हमारी नहीं जाएगी। ठीक है, इंजन की सीजर की पॉसिबिलिटी भी नहीं आएगी, और इंजन फेल भी नहीं होगा। अच्छा, इंजन फेलियर से एक बात ध्यान भाई, कि इंजन फेल क्यों होता है। इंजन फेल इसलिए होता है, अगर इंजन फेल के वैसे तो बहुत सारे कारण होते हैं अलग अलग, बट जो मेन फैक्टर होता है इंजन फेलियर का, अगर आपके साथ कभी भी हो तो इंजन फेलियर का सबसे मेन कारण ये है कि अगर इंजन में लुब्रिकेटिंग ऑयल, अगर इंजन में लुब्रिकेटिंग ऑयल आपका काम नहीं करा, इंजन में लुब्रिकेटिंग ऑयल ने अपनी विस्कोसिटी छोड़ दी, या आपने सर्विस नहीं कराई बहुत दिनों तक, तो इंजन का जो लुब्रिकेटिंग ऑयल है, वो लुब्रिकेटिंग जो ऑयल है वो विस्कोसिटी जब छोड़ देगा तो वो एक सिंपल मिनरल ऑयल की तरह बन जाएगा, और जब मिनरल ऑयल की तरह बन जाएगा तो वो फ्रिक्शन प्रोवाइड नहीं करा पाएगा, जिसके कारण क्या होगा, वहां पे उसको जब नहीं कोई चीज नहीं मिलेगी तो वो जो जो हमारे जो तो जो भी हमारे सिलेंडर या पिस्टन है या कोई क्रैंक शाफ्ट है वो आपस में घिसना शुरू कर देंगे, और उनमें जब वो रबिंग करेंगे आपस में, सॉरी रबिंग जब शुरू में आपस में करेंगे तो वहां पे क्या होगा, उसमें उसकी फेलियर की कंडीशन आ जाएगी। तो इसलिए इंजन फेलियर हम इसको बोलते हैं। और इंजन सीजर भी एक्चुअली वही होता है। इंजन सीजर में होता यही है, जो सिलेंडर की वॉल्व्स होती है ना, इनलेट और आउटलेट वॉल्व्स जो होती है वो कट जाती है, ब्रेक हो जाती है अपने पार्ट से, क्योंकि उन्हें प्रॉपर लुब्रिकेशन प्रोवाइड नहीं होता, तो इसलिए वो ब्रेक हो जाती है, तो जिस कारण हम उसको भी प्रेफर नहीं करते या प्रेफर नहीं करना चाहिए, मतलब हमें लुब्रिकेशन प्रोवाइड कराते रहना चाहिए उसको। ठीक है, नाउ नेक्स्ट इज ओवर कूलिंग। हमारे इंजन कूलिंग के पार्ट में हमारे पास 2 वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, एक होता है ओवर कूलिंग, एक होता है अंडर कूलिंग। अब ओवर कूलिंग की बात करूं तो ओवर कूलिंग का मतलब क्या है। ओवर कूलिंग का मतलब ये होता है किसी भी इंजन को एक स्टैंडर्ड टेम्परेचर से ज्यादा कूल कर देना। समझे, अगर कोई मेरा इंजन है, सपोज करो मेरा इंजन है, मैं उसमें
सुपर बाइक का इंजन ही है। अगर मैं बाइक के इंजन में तो उसमें नेचुरल एयर कूलिंग है, अगर मैं उसकी जगह वहाँ रेडिएटर लगा देता हूँ और उसमें एक्सेसिव कूल कर देता हूँ, ठीक है। या इसका एक सिंपल एग्जांपल है, जैसे जैसे आपके विंटर्स आते जाएंगे तो इंजन क्या होता है, ओवर कूलिंग स्टार्ट हो जाती है। इंजन जितना कूल रिक्वायरमेंट है उससे भी ज्यादा वो कूल हो रहा है, तो उसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है। सबसे पहला तो ये है कि आपने देखा हो विंटर्स में क्या होता है कि टेम्परेचर सबसे ज्यादा नेगेटिव रहता है, जिस कारण होगा क्या, जब टेम्परेचर ज्यादा नेगेटिव में रहेगा या माइनस में रहेगा, डाउनफॉल में रहेगा, तो उस समय क्या होगा, उस समय ये होगा कि हमारी इंजन में पॉसिबिलिटी क्या हो जाती है, इंजन स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी कम हो जाती है। इंजन स्टार्ट जल्दी से स्टार्ट नहीं होता, आप सेल्फ लगाओगे वो आवाज करता रहेगा और वो गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं नहीं होती। तो उसको ओवरकम करने के लिए हम उसमें चोक लगाते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि चोक क्यों लगाई जाती है। चोक क्या करता है, चोक का काम ये होता है कि फ्यूल के अमाउंट को बढ़ाना, साइमल्टेनियसली एयर की वेलोसिटी को इंक्रीज करना, तो इसलिए हम उसको प्रेफर करते हैं ज्यादातर। ओके, तो मेरा बेसिकली ये था कि जो हमारा ओवर कूलिंग का मतलब ये है कि किसी भी इंजन को उसके स्टैंडर्ड टेम्परेचर से ज्यादा कूल कर देना। ओके, तो उसमें क्या होगा, स्टार्टिंग हमारा जो पहला पॉइंट है उसका डिसएडवांटेज क्या होगा कि स्टार्टिंग जो इंजन की वो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगी। सेकंड हमारा आता है, ऑब्वियसली बात है, इंजन जब अंडर कूल ज्यादा, ओवर कूलिंग ज्यादा होगी इंजन की, तो उसमें होगा क्या कि वेपर के जो हमारे वाटर के जो वेपर्स होते हैं वो उनके कांटेक्ट में आएगा कास्ट आयरन, और उसके में करोजन स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है। फ्यूल, अब मैंने आपको पहले ही बताया था कि फ्यूल जो हमारा कार्बोरेटर के अंदर जाता है वो किस फॉर्म में जाता है, वो जाता है वेपर्स की फॉर्म में। ठीक है, वो वेपर्स की फॉर्म में जाता है। ओके, तो वेपर्स की फॉर्म में जो हमारा कोई भी फ्यूल जाता है, तो वेपर्स की जब फॉर्म में जाएगा, तो वो ऑब्वियसली बात है जब टेम्परेचर डाउन है तो वेपर्स हमारे बनेंगे ही नहीं फ्यूल के, या फ्यूल के वेपर्स नहीं बनेंगे तो हम कार्बोरेटर में कंबशन मिक्सचर नहीं बन पाएगा। जब मिक्सचर नहीं बन पाएगा तो कंबशन भी नहीं हो पाएगा। ठीक है। अब बात लास्ट बट नॉट लीस्ट, जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है लुब्रिकेशन ऑयल का। अब लुब्रिकेशन जो ऑयल होता है हमें मालूम है कि इसकी विस्कोसिटी ज्यादा होती है, क्लियर है। अब जब उसे एक स्टैंडर्ड टाइम, हम कोई लुब्रिकेटिंग ऑयल है, ठीक है, या कोई जैसे हम जो सिंपल, आपने देखा होगा जो आप देसी घी, अगर मैं बात करूँ देसी घी, तो देसी घी जो आप लोग घर में यूज करते हैं अपने होम्स में जो घर देसी यूज करते हैं, वो विंटर्स में क्या होता है, जम जाता है ना। तो लुब्रिकेटिंग ऑयल का भी वही फिनोमिना है कि अगर वो टेम्परेचर ज्यादा माइनस में रहा, ज्यादा डाउन रहा, तो उसमें फ्रीजिंग होनी स्टार्ट हो जाती है, तो वो फ्लो नहीं कर पाएगा। जब फ्लो नहीं करेगा तो उसमें लुब्रिकेटिंग ऑयल हर पार्ट को नहीं दे पाएगा। जब लाइन नहीं दे पाएगा तो फ्रिक्शन लॉसेस क्या हो जाएंगे, वो इंक्रीज हो जाएंगे। तो इसलिए हमें ध्यान रखना है कि इंजन की कभी ओवर कूलिंग भी ना हो। अगर ओवर कूलिंग होती है इंजन की, तो हमारा उसमें इम्पैक्ट ये पड़ेगा कि हमारे जितने भी अब गिवन पॉइंट्स हैं ये हमारे काम करना बंद कर देंगे। तो इसलिए कोशिश कीजिएगा कि इंजन भी ओवरकूल ना हो। नेक्स्ट हमारा पॉइंट आता है अंडर कूलिंग का। अब अंडर कूलिंग में क्या है कि अंडर कूलिंग का बेसिकली मतलब क्या है कि जितना इंजन को कूल करना है उससे उसे कम कूल कर रहे हैं। यानी कि जब इंजन को जितना कूल करना है उससे कम कूल कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है कि इंजन का टेम्परेचर अगर 100 है तो हमने उसे कूल करना था 50 तक, हम उसे 80 पे कूल कर दे रहे हैं। तो टेम्परेचर फिर भी मेंटेन, यानी कि टेम्परेचर उसका क्या है, ज़्यादा है। तो वही दोबारा हमारी बातें आती हैं कि कूलिंग क्यों की जाती है, वही दोबारा की इंजन सीज हो जाएगा अगर हम कूलिंग नहीं करेंगे। ठीक है, हीट ज़्यादा जनरेट होगी, हीट जनरेट होगी तो पिस्टन रिंग्स भी हमारी स्टिक कर जाएंगे एक दूसरे से। ठीक है, कंबशन चैम्बर में हॉट स्पॉट बन जाएगा। ऐसा इंजन के केस में प्री इग्निशन की कंडीशन आ जाएगी। ठीक है, और ऐसा इंजन, यही इंजन के केस में हमने पता है कि रेडिएटर लगा होता है, तो रेडिएटर में आपने देखा होगा कि हमारी वाटर लगा होता है उसमें, रेडिएटर में वाटर ही भरते हैं अधिकतर। ठीक है, अगर इंजन का टेम्परेचर ज़्यादा हो गया 100 डिग्री सेल्सियस पे, क्या होता है, वाटर वैसे भी इवेपोरेट करना स्टार्ट करता है, ये बॉइलिंग होगी और बॉइलिंग के बाद वो इवेपोरेट करना स्टार्ट कर जाएगा। तो इवेपोरेटिंग कंडीशन नहीं आनी चाहिए कि इवेपोरेटिंग कंडीशन आ गई तो वाटर बचेगा ही नहीं, फिर जब वाटर नहीं बचेगा तो सर्कुलेशन नहीं होगा, सर्कुलेशन नहीं होगी तो वाटर कूल नहीं होगी। तो इसलिए कोशिश की जाए कि हमारा इंजन भी कभी भी अंडर कूल नहीं होना चाहिए। क्लियर। नेक्स्ट बात आती है हमारे कौन कौन से एरियाज होते हैं जहाँ पे हमारी हीट फ्लो करती है। जो भी हमारे इंजन के अंदर हीट जनरेट होती है वो कहाँ कहाँ फ्लो करती है। सबसे पहले तो सिलेंडर लाइनर, जितनी भी सिलेंडर की आउटर लाइनर होती है, ये सिलेंडर का टॉप, उसे बोलते हैं हम सिलेंडर लाइनर। ठीक है, फिर आती है पिस्टन और पिस्टन रिंग्स, क्योंकि पिस्टन के ऊपर हमारा कंबेशन होता है, तो ये दोनों पार्ट्स हो गए। फिर सिलेंडर हेड, जो बताया मैंने आपको, पिस्टन के टॉप में।
तो क्या आपको मालूम होगा पिस्टन और सिलेंडर हेड के बीच में जो वॉल्यूम होता है, सिलेंडर हेड के बीच में जो वॉल्यूम होता है उसको बोलते हैं क्लियरेंस वॉल्यूम, डिनोटेड बाय कैपिटल वी बेस स्मॉल सी। ओके, फिर हमारे आती है एग्जॉस्ट वाल्व और एग्जॉस्ट पोर्ट, क्योंकि इनलेट वाल्व पे इतना इफेक्ट नहीं पड़ता जितना एग्जॉस्ट पे पड़ता है, क्योंकि कारण ये कि जब कंबशन हो जाएगा तभी तो हीट जनरेट होगी, जब हीट जनरेट होगी तो उसका सीधा इम्पैक्ट किसपे पड़ेगा, एग्जॉस्ट वाल्व और एग्जॉस्ट पोर्ट्स के ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा, कितना हमारा एग्जॉस्ट वाल्व और एग्जॉस्ट पोर्ट पे कितना हो रहा है। हो सकता है वो ब्रेकिंग भी हो जाए, हो सकता है वो जो हमारे पोर्ट्स बने होते हैं ऐसे ऐसे मेटल के होते हैं, अगर वो रबड़ के भी हो सकते हैं, ठीक है, वो डिपेंड करता है, व्हीकल टू व्हीकल डिपेंड करती हैं चीजें, ठीक है। उसके बाद आती है हमारी कूलिंग सिस्टम। अब आप लोगों ने देखा होगा कूलिंग सिस्टम, कूलिंग सिस्टम जैसे कि हम, कूलिंग सिस्टम एक वर्ड है, एयर कूलिंग सिस्टम होती है और वाटर लिक्विड कूलिंग सिस्टम होती है, ठीक है। अब कूलिंग सिस्टम की अगर बात की जाए तो कूलिंग सिस्टम, एयर कूलिंग सिस्टम की मैं बात करता हूँ, तो एयर कूलिंग सिस्टम जो वर्ड है हमारा, सबसे पहले जो हमने इनिशियल में फेज में हमने गाड़ियों में, जब हमारी गाड़ियां डेवलप होनी स्टार्ट हुई थी, तो हमने इनिशियल फेज में ये देखा कि हमारी एयर कूलिंग सिस्टम ही हमारा सिनेरियो में था। अब एयर कूलिंग सिस्टम में होता क्या था कि एयर कूलिंग सिस्टम में जितनी भी गाड़ियां होती हैं वो नेचुरली एस्पायरेटेड हमारी कूलिंग होती है उनमें, ठीक है। अब नेचुरली एस्पायरेटेड का मतलब क्या है कि जितनी भी हमारी एयर है, जितनी भी हमारी नेचुरल एयर है, हम उसको यूज कर रहे हैं इंजन को कूल करने के लिए, ठीक है। जितने भी हम इंजन को यूज कर रहे हैं एयर से कूल करने के लिए, ठीक है। तो एरोडायनेमिक नेचर होता है, आपने व्हीकल देखा होगा एरोडायनेमिक नेचर की होती है, ठीक है। फिन्स लगी होती हैं, फिन्स क्या है कि जहाँ सिलेंडर होगा उसके आउटर पार्ट पे फिन्स लगी होंगी, ये ध्यान रखना हमेशा, ठीक है। फिन्स जैसे भी आपने हीटर मार्क्स में पढ़ा होगा, दो तीन तीन चार टाइप की अलग टाइप की होती है, ट्रेपेजॉइडल होती है, ट्रायंगुलर होती है, रेक्टेंगुलर होती है, ठीक है। अभी आप गौर करना कि किसका हीट ट्रांसफर रेट ज्यादा होता है, ठीक है। अब हीट ट्रांसफर रेट पढ़ाई होगा आपने, हीट ट्रांसफर रेट तीन टाइप के होते हैं, कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन, ठीक है। कंडक्शन हमारा कब होता है, कंडक्शन हमारा तब होता है जब हमारे दोनों सरफेस सेम हो, यानी कि सॉलिड टू सॉलिड। कन्वेक्शन हमारा होता है जब दोनों सरफेस अलग अलग होते हैं, यानी कि एक सॉलिड और एक लिक्विड हो। और रेडिएशन तो पता ही है आपको, एयर टू एयर में होता है, ठीक है ना। रेडिएशन क्या होगा, आपका चाय है, चाय से चाय ठंडी कैसे होगी, रेडिएशन के कारण चाय ठंडी होगी, तो ये वो हमारा कारण वो भी है, ठीक है। तो हम बात करते हैं एयर कूलिंग की, तो एयर कूलिंग इंजन में क्या होता है कि जो पुरानी गाड़ियां आती थी हीरो की, बजाज की, उनमें देखा होगा आपने फिन्स लगी रहती थी। वैसे तो हमारे इंजन की जो पोजीशन होती है दो टाइप की होती है, हॉरिजॉन्टल होती है, एक वर्टिकल होती है। तो ऐसा नहीं है कि वर्टिकल इंजन में बेटर कूलिंग होगी और उसमें कम कूलिंग होगी हॉरिजॉन्टल इंजन में, ऐसा कुछ नहीं है, कूलिंग बराबर होती है दोनों में, ठीक है। इससे मतलब ये नहीं है कि इंजन हमारा हॉरिजॉन्टल है या वर्टिकल है। जो एयर कूलिंग इंजन जो हमारा, जितने भी इंजन होते हैं उसमें फिन्स होनी बहुत जरूरी है, अगर फिन्स नहीं होगी तो हो सकता है उसमें कूलिंग का इम्पैक्ट पड़े, और कूलिंग अगर इंजन नहीं हुआ तो जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया कि कूलिंग का, अगर कूलिंग नहीं होगी तो इसका इम्पैक्ट ज़्यादा गलत पड़ता है, तो कूलिंग होनी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, अब ये आपको चेक करना कि कौन सी फिन्स ज़्यादा बेटर होती है, इसमें डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। ये तो आपको पता है Q इक्वल्स टू माइनस के डी टी बाई डी एक्स होता है, ठीक है। माइनस साइन इसलिए लेते हैं क्योंकि वो कूलिंग की तरफ जा रहा है, यानी कि टेम्परेचर की और डिक्रीज हो रहा है, इसलिए हम माइनस के लेते हैं वैसे तो, ठीक है। अब बात आती है एयर कूलिंग। अब आपने देखा होगा कि जो बुलेट की गाड़ियां, बुलेट है, उसमें फिन्स के बीच में रबड़ की गैपिंग लगी होती है, क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों होता है कि इसमें रबड़ की गैपिंग लगी होगी? उसके दो कारण है। सबसे पहला, रबड़ की गैपिंग इसलिए लगाई जाती है क्योंकि इंजन के अंदर बुलेट जैसी गाड़ी, जो भारी गाड़ियाँ होती हैं, उनका टेम्परेचर भी ज़्यादा होता है और उनकी वाइब्रेशन भी ज़्यादा होती है, ठीक है। एक तो टेम्परेचर को बियर करती है रबड़, क्योंकि रबड़ भी एज अ स्प्रिंग ही एक्ट करता है, ये हमने क्लास में पहले भी डिस्कस किया था, ये रबड़ भी एज अ स्प्रिंग ही हमारा एक्ट करता है, ठीक है। जैसे हमारे हेलिकल स्प्रिंग होते हैं, जैसे हमारे बेवल स्प्रिंग होता है, स्पर्गे, सॉरी हेलिकल, सॉरी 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 हेलिकल स्प्रिंग होता है हमारा, ठीक है। कॉइल स्प्रिंग होते हैं, लीफ स्प्रिंग होते हैं, टॉर्जन स्प्रिंग होते हैं, हेलिकल, सॉरी रबड़ गैस, रबड़ स्प्रिंग होते हैं, गैस स्प्रिंग होते हैं। तो ये अलग अलग टाइप के स्प्रिंग हैं। तो वो रबड़ जो है वहाँ पे बुलेट की गाड़ियों में देखा है हमने फेंस में, वो उसका काम एक तो ये हीट को मेंटेन करना, क्योंकि अगर ज़्यादा हीट होती है तो मैंने बता दी पिस्टन रिंग्स
सिलेंडर का टेम्परेचर इतना ज़्यादा होगा, हो सकता है वो कास्ट के मेटल को चिपका दे आपस में, तो इसलिए उसमें मेंटेन करते हैं, दूसरा वाइब्रेशन को रिड्यूस करता है। इसलिए भी हम रबड़ स्प्रिंग वहाँ पे, रबड़ एयर स्प्रिंग हमारा एक्ट करता है। ठीक है, तो जितनी भी बात ये कूलिंग, जितने भी हमारे इंजन होते हैं वो सारे के सारे हमारे, जितने भी इंजन होंगे सबके सब मैक्सिमम केस में एयर कूलिंग ही देखे गए हैं, टू व्हीलर के केस के लिए। ठीक है, अब बहुत सी गाड़ियों में आपने देखा होगा उसमें ऑयल कूलिंग भी आने लगी है आजकल, जैसे कि आपकी एवेंजर, एवेंजर 220, उसमें इंजन कूलिंग आ रही है। तो वो मॉडिफिकेशन है गाड़ियों में, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की मॉडिफिकेशन की जाती है जिससे कि वो बेटर बन सके, कस्टमर्स को लुभाने के लिए बनाई जाती है चीज़ें कि एक तो फैक्टर भी, दूसरा फैक्टर ये होता है कि कूलिंग बेटर होगी तो एफिशिएंसी भी इंक्रीज होगी। कूलिंग इज डायरेक्टली रिलेटेड टू एफिशिएंसी एंड एफिशिएंसी इज डायरेक्टली रिलेटेड टू पावर टू वेट रेशियो। ओके, power to weight ratio, but there are also other factors which depend, which differ, which vary in the case of efficiency. Okay, one of the main reason is cooling system also, which cooling system you are applying। अब उस केस में क्या है, वेंजर के केस में क्या, उन्होंने दो कूलिंग सिस्टम है, एक तो हमारा एयर कूलिंग भी हो रहा है और उसमें लिक्विड कूलिंग भी हो रही है या ऑयल कूलिंग भी हो रही है, तो इसलिए रेडिएटर हमारा एक उसमें अलग से पार्ट लगा रखा है। क्लियर। अब देखिए फिगर, देखिए हमारी एयर कूलिंग की हमने दो फिगर बताई हैं। देखिए एयर कूलिंग का एक हमारा ये इंजन दिखा रखा है, ये बेसिकली वैसे बुलेट का इंजन है, ये जो लगा रखा है ये बुलेट का इंजन है, हाई पावर सीसी का इंजन है। इसमें देखिए ऊपर जो हमारा ये दिखाई दे रहा है आपको सिलेंडर के जो, ये जो सिलेंडर के हमारे ये वाला पार्ट जो दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये फिन्स का पार्ट है। तो ये हमारे स्पार्क प्लग होते हैं वैसे यहाँ पे, तो ये हमारे फिन्स के पार्ट है, ये देखिए ये भी फिन्स के पार्ट है। ये इसका एग्जॉस्ट पोर्ट है, तो एग्जॉस्ट पोर्ट में भी इन्होंने ये रबर गैसकेट लगा रखी है जिससे ये इसको सीलिंग करती है वैसे तो। ठीक है, एग्जॉस्ट पोर्ट का है ये, तो इसमें के ऊपर भी स्प्रिंग फिन्स की तरह बना रखे हैं। तो ये क्या है, फिन्स है ये हमारी। ठीक है, अभी फिन्स का क्रॉस सेक्शन क्या है, फिन्स वेरी कर सकती है नंबर। तो यहाँ देखिए इस वाली कूलिंग फिन्स बिटवीन वॉल्स, तो ये ऑब्वियसली बात है, ये सिलेंडर हो गया, ये वॉल्स हो गई, ये पोर्ट्स हो गई, इनलेट एक आउटलेट पोर्ट्स, तो ये कूलिंग फिन्स लगी हैं अलग अलग। इनका जो क्रॉस सेक्शन होगा वेरी होगा, यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन नहीं होता। यहाँ ज्यादा हो सकता है, बॉटम बॉटम में आता है वो कम हो जाए इसका क्रॉस सेक्शन, बट थिकनेस हमेशा सेम होती है। ठीक है, थिकनेस हमेशा हमारी सेम होती है कूलिंग सिस्टम के इसमें। ओके, तो ये एक एयर कूलिंग का पार्ट है। और इसी के आगे अगर मैं यहाँ पे रेडिएटर लगा देता हूँ, इसी के आगे अगर मैं रेडिएटर लगा देता हूँ तो ये बन जाएगा मेरा क्या, ऑयल कूलिंग का रेडिएटर लगा देता हूँ तो ये मेरा क्या बन जाएगा, ये मेरा एक एयर कूलिंग का एक पार्ट बन जाएगा। तो जैसे कि एवेंजर में। ओके, तो एक एयर कूलिंग का एक सिंपल पार्ट है। तो बेसिकली किसी भी इंजन में, इंजन को कूल तो करना ही करना पड़ता है, मजबूरी है। तो इंजन को दो टाइप से कूल करते हैं हम, एक होती है हमारी एयर कूलिंग या वाटर कूलिंग, या फिर एक लुब्रिकेशन जो प्रोवाइड कराते हैं अंदर, यानी कि दो टाइप से कूलिंग हो रही है, एक बाहर की कूलिंग को प्रोवाइड करा रहे हैं, एक अंदर को कूल करा रहे हैं। तो हम इंजन में देखिए कितने सारे पैरामीटर दे रहे हैं। अब यहाँ तो ठीक है, यहाँ तो एफिशिएंसी नहीं, यहाँ तो इसकी एफिशिएंसी ऑब्वियसली बात है, बाइक की एफिशिएंसी ज़्यादा होती है एज कम्पेयर टू कार, कार की एफिशिएंसी कम होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या हमने जो नेचुरली एयर हमारी आ रही है उसको हम कोई फोर्स नहीं करा रहे। ठीक है, जबकि कार में हमें नेचुरल एयर तो आती है, बट वहाँ पे हमें फैन या वेंट टाइप भी लगानी पड़ती है। क्यों? क्योंकि उसका सीसी ज़्यादा है, क्योंकि सेंटीमीटर ज़्यादा है इंजन का। ठीक है, तो इसलिए हम उसको यूज करते हैं। गुड। नेक्स्ट हमारा आता है वाटर कूलिंग सिस्टम। अब वाटर कूलिंग सिस्टम की बात करूं तो वाटर कूलिंग सिस्टम बहुत अलग अलग टाइप के होते हैं, ये 5 टाइप के बताए गए हैं वैसे तो सिलेबस के अकॉर्डिंग। अलग अलग 5 टाइप के कूलिंग सिस्टम होते हैं वाटर कूलिंग में, बट मेरा पॉइंट ऑफ व्यू आपको बताने का सिंपल ये है कि वाटर कूलिंग सिस्टम होता क्या है बेसिकली। वाटर कूलिंग सिस्टम है वो कूलिंग सिस्टम है जिसमें हम वाटर को एज अ कूलिंग मीडियम, जो कूलिंग मीडियम है वाटर है, उसको हम यूज कर रहे हैं। क्लियर। अब ये देखिए इसमें आपको अलग अलग पार्ट दिखाई देंगे, मैं पहले आपको पार्ट बता देता हूँ। ये तो एक्सपेंशन टैंक हो गया, सिंपल है, इसमें वाटर हमारा होता है, वैसे एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है, उसका दूसरा फॉर्मूला है। ठीक है, ये थर्मोस्टेट लगा है, ये पंप लगा है, और यहाँ पे ये सिलेंडर का हमारा केस हो गया। तो यहाँ से हीट एक्सचेंजर है। ठीक है, ये एज हीट एक्सचेंजर काम कर रहा है, एक्चुअल में रेडिएटर ये है, इस पार्ट को बोलते हैं हम रेडिएटर। ठीक है, तो एयर हमारे यहाँ से फ्लो करेगी, वाटर को कूल कर रही है। ठीक है, ये थर्मोस्टेट है। तो हमारी अलग अलग टाइप की कूलिंग होती है, थर्मोस्टेट कूलिंग, थर्मोसाइफन कूलिंग, इवेपोरेटिव कूलिंग, और भी बहुत सारे टाइप की वाटर कूलिंग है हमारी।
ठीक है। तो उसमें से एक जो है हमारी ये वाटर कूलिंग ये है, जिसमें कि हमने थर्मोस्टेट पंप सब लगा रखे हैं, ये फैन भी लगा है इसमें, जो कि हमारा बेल्ट ड्रिवन होता है। तो इसकी एफिशिएंसी इसलिए कम हो जाती है कि ये फैन को ड्राइव करने के लिए एक ऑक्सिलरी हमने बेल्ट लगाई है जो फैन को ड्राइव कर रही है। जब फैन हमारा ड्राइव होगा तो पावर भी रिक्वायर्ड है, तो जितनी भी यहाँ पावर लॉस हो रही है, पावर लॉस जो होती है वो यहाँ पर होती है। ठीक है। अच्छा, पहले हमने डिस्कस किया था कि इंडिकेटेड पावर क्या होती है और ब्रेक पावर क्या होती है। देखो, इंडिकेटेड पावर हमें यहाँ मिलती है पिस्टन में, ये पिस्टन हमारी, ये पिस्टन जब मूव करती है तो यहाँ पे इंडिकेटेड पावर मिलती है, और इस पे मिलती है हमें ब्रेक पावर, जो हमारी क्रैंक शाफ्ट है ये। ठीक है। तो यहाँ के जो आरपीएम दिखाता है वो, आपने देखा होगा स्पीडोमीटर के बगल में एक आरपीएम मीटर लगा होता है, वो 1/1000, 2/1000, तो वो ये चीज दिखाता है कितने बार रेसिप्रोकेट कर रहा है। ठीक है। और जो स्पीडोमीटर में मिलती है तो वो हमें यहाँ पर मिलती है, कितने स्पीडोमीटर में यहाँ पर हमें कितना मिल रहा है। ठीक है। गॉट इट। तो अब ये थर्मोस्टेट है, थर्मोस्टेट का अलग फंक्शन होता है, थर्मोसाइफन कूलिंग भी होती है, थर्मोस्टैटिक कूलिंग भी होती है। ठीक है। हमें कूलिंग के सिस्टम की बात करें, दो टाइप की कूलिंग होती है, एक होती है फोर्स कूलिंग, एक होती है नेचुरल कूलिंग। तो नेचुरल कूलिंग की बात करें तो नेचुरल तो सिंपल, हर कूलिंग नेचुरल ही है। जितनी भी कूलिंग हुई, हमें गर्मी लगती है, हम बाहर चले जाते हैं, तो वो नेचुरल कूलिंग है, क्योंकि हम एयर के कॉन्टैक्ट में आ रहे हैं। ठीक है। अगर वो सफिशिएंट नहीं होगी तो हम फिर एसी में बैठना पड़ता है, तो वो फोर्स कूलिंग हो गई, हम एसी को फोर्स कर रहे हैं कूल करने के लिए। ठीक है। तो एक आम भाषा में वो एक फोर्स कूलिंग हो गया और एक नेचुरल कूलिंग हो गई क्लास। ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा एक पार्ट है, एक्सपेंशन टैंक है, टैंक बता रखा है हमें। तो इसमें हमारी दो टाइप से कूलिंग हो रही है, एक तो एयर भी यूज कर रहे हैं और एक हम वाटर भी एज ए कूलिंग मीडियम यूज कर रहे हैं। वाटर तो हमारा हीट रिमूव कर रहा है इन इंजन से, जो ये हमारे पिस्टन्स के पास है, इनसे हीट रिमूव कर रहा है, और एयर जो है उस वाटर को ठंडा कर रही है। ओके। एयर उस वाटर क्या कर रही है, ठंडा कर रही है। ओके। तो ये हमारा एक ऐसा वाटर कूलिंग मीडियम हमारा जो है काम कर रहा है। गॉट इट ना। तो क्लास हमारा बेसिकली आज का मेरा यही था, ये कूलिंग सिस्टम होता क्या है बेसिकली। ठीक है। आने वाला टाइम, आने वाले लेक्चर्स में ऐसे हमारे जो वीडियो लेक्चर्स होंगे उसमें मैं आपको वर्किंग मॉडल भी दिखाऊंगा, थोड़ी वर्किंग वीडियोस भी दिखाऊंगा, जो हो सकता है आपको अच्छी लगे। थैंक यू क्लास।